दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि पुलिस की गाड़ी में कलरफुल लाइट क्यों जलती है? अगर नहीं जानते हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं। दोस्तों, पुलिस की गाड़ी की लाइट के बार में कम से कम 2 कलर के लाइट लगे होते हैं। इसमें लाल और नीली बत्ती का ज्यादा उपयोग किया जाता है। लेकिन क्यों जलता है, आइए जानते हैं। लेकिन दोस्तों, पूरा वीडियो देखने से पहले आप गर्ल्स और बॉयज नीचे कमेंट में अपना नाम जरूर टाइप कर दीजिएगा और हमें अपना छोटा भाई समझकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, इसमें जो लाल कलर की बत्ती जलती है वो बत्ती तत्काल आपातकालीन का संकेत देती है और नीली बत्ती पुलिस की उपस्थित होने का संकेत देती है। और अगर पुलिस की गाड़ी में लाइट फ्लश होती है तो इसका मतलब ये है कि पुलिस वारदात की जगह पे जल्दी से जल्दी पहुंचना चाहती है और जगह की निरीक्षण करते टाइम भी फ्लश लाइट जलती है।